आज मैं एक जर्मन पोर्टेबल मिनी वेंटिलेटर के बारे में बताने वाला हूँ। देखिए मिनी वेंटिलेटर में एक एडवांटेज क्या दिया हुआ है। देखिए इसको सीधा ट्रैक्योस्टमी को, अगर कोई ट्रैक्योस्टमी यूज़ कर रहा है तो उसको लगा सकते हो। ये कनेक्टेड सीधा ट्रैक्योस्टमी पे लग जाता। मैं टेस्ट लंग लगा के रखा हूँ। टेस्ट लंग माने ब्रीथिंग जो है अंदर फेफड़ों के जैसा काम करता। मैं जस्ट ऑन कर रहा हूँ, देखिए आप मशीन डिलीवर कर रहा है और फेफड़ा फूलते हुए दिखाई देगा आपको। देखो फेफड़ा फूल रहा है, मतलब जो ब्रीथिंग नहीं कर रहा है पेशेंट, उसको ये मशीन इस्तेमाल किया जा सकता है। और इसके अंदर एडवांटेज क्या दिया, ये ऑक्सीजन का जो मशीन दिख रहा है ना, ये ऑक्सीजन भी, अगर किसी पेशेंट को वेंटिलेटर के साथ ऑक्सीजन चाहिए तो पीछे आप ऑक्सीजन भी इधर लगा सकते हो। यहाँ मतलब एक जितना भी ऑक्सीजन चाहिए उतना लगाइए, लगा के आप मैनेज कर सकते हो। और ये डिवाइस के अंदर बैटरी है, 12 घंटे का बैटरी भी मिल जाता है आपको। अगर मान लो पावर जाने का इशू, घरों में ज़्यादा कभी कभी पावर फ्लक्चुएशन होता है, तो ये पावर के साथ पावर नहीं रहे वक्त भी चलता, बैटरी रहने की वजह से 10-12 घंटे चलता। आप देख सकते हो मशीन के अंदर जो है ना ऑन ऑफ का स्विच, और पीछे फ़िल्टर भी दिया हुआ है। फ़िल्टर क्लीनिंग वगैरह आप कर लेके आप मैनेज कर सकते हो। ये फ़िल्टर्स है, हाँ, 2 फिल्टर्स दिया हुआ है, मशीन भी इन्फेक्ट नहीं वजह से। यहाँ पावर कार्ड का ऑप्शन दिया हुआ है, आप पावर लगा सकते हो। ये बैटरी पे रन हो रहा है, ठीक है। आप देखिए डिवाइस के अंदर आप देख सकते हो कि भाई ये लॉक है, ये जो है ना अलार्म है, और जो है आप डिफरेंट प्रोग्राम्स भी लगा सकते हो। यहाँ अलार्म का सिंबल दिया हुआ है और आपको नीचे हार्ड कीज दिया हुआ है। कैसा लॉक अनलॉक करना है एक बार मैं बता देता हूँ, आप समझ सकते हैं। पुश बटन के साथ में आप जो है मशीन को सेटिंग कर सकते हैं। पुश बटन है तो देखो मैं अनलॉक कर रहा हूँ। ये जो होम बटन दिख रहा है ना कंप्यूटर के जैसे, यहाँ ऊपर अनलॉक स्क्रीन दिया हुआ है। यहाँ पे आप दबा के डिवाइस को अनलॉक कर सकते हो। अनलॉक करने के बाद में आप यहाँ पे वेंटिलेशन है, यहाँ पे जाके आप डिफरेंट मोड्स देख सकते हो, जैसा कि एसटी मोड दिख रहा है यहाँ पे, और इसमें सीपैप भी आता है। सीपैप, एस मोड, एसटी मोड और ऑटो एसटी मोड, टाइम कंट्रोल, असिस्ट प्रेशर कंट्रोल, प्रेशर सपोर्ट, ऐसा डिफरेंट मोड्स है। ये आईसीयू में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके साथ में डिवाइस में एक एडवांटेज और दिया हुआ है, इसके अंदर कोई पेशेंट ब्रीथ नहीं कर रहा है तो फ्रीक्वेंसी सेट कर सकते हो। और टारगेट वॉल्यूम मिनिमम 100 ml जो है 10 किलो के पीडियाट्रिक पेशेंट से लेके जितना जितना ज़्यादा वेट है उसको भी जो है ना मैनेज कर सकते हो। नियरली 1500 ml तक वॉल्यूम लगा सकते हो, ठीक है। और बाकी इसमें अलार्म्स भी दिया हुआ है। आप अलार्म चाहे तो जो है ना कुछ पेशेंट को कुछ इशू हो रहा है तो हाई लीकेज अलार्म, लीकेज ज़्यादा है, प्रेशर हाई है, लो वॉल्यूम। इसके साथ में जो है ना इवन ऑक्सीजन का भी पोर्ट लगा सकते हो। एक ऑक्सीजन सेंसर आता है, ये ऑक्सीजन सेंसर लगा के आप पेशेंट का SpO2 एंड हार्ट रेट भी देख सकते हैं। ये एडिशनल ऑप्शनल है। और ये लेफ्ट साइड में मेरा लेफ्ट होता है ना, लेफ्ट साइड में आपको ह्यूमिडिफायर भी लगा सकते हैं। यहाँ पे चेंबर ओपन करके आप ह्यूमिडिफायर भी लगा सकते हैं, तो यहाँ ह्यूमिडिफायर भी आपको अटैच हो जाता है। कि कुछ पेशेंट्स को ह्यूमिडिफायर की भी ज़रूरत पड़ती है, ये हवा जो है ड्राई एयर वो लोग टॉलरेट नहीं कर सकते, नहीं करते हैं, उन लोग के लिए है, ठीक है। ये जो है ना सिंपली ये जर्मन मेड है, जर्मन कंपनी बनाई। सो हम लोग इसको SR मेडिकल सॉल्यूशन जो है इंपोर्ट करता है। हम लोग आंध्रा एंड तेलंगाना के लिए डीलर्स है। अगर किसी को ज़रूरत है तो हमारे को कांटेक्ट कर सकते हो, ठीक है।